के नाम के लागे पोखा उत पोखा खाए चले गया दुख सो क्यों बसरा मेरी माए साचा साहेब साचा नाए रहा। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं कौब सिंह तुहाडा अपना होस्ट। यारो गल करन जा रहा मुख मंत्री दी। मुख मंत्री पंजाबी इंडस्ट्री विच बहुत ही घट समय विच बनिया ਉਹ ਸਟਾਰ है जिस दे अज ਲੱਖਾਂ फैन बन गए ने। अजकल मुख मंत्री अपने नवे गाने की तैयारी विच लगा है। दोस्तों ये सुनने विच आया है कि मुख मंत्री का नवा आ रहा गाना पहले गाने दे भी सारे रिकॉर्ड तोड़ देवेगा। हुण दे चलदे टाइम विच मुख मंत्री दे बोलां ते हर कोई वीडियो बना रहा है ते एक बेबे दी वीडियो काफी वायरल हो रही है जो मुख मंत्री दी सपोर्ट करदी पई है। ते आओ तुहानू उस वीडियो वल ले चलदे हां। ते दोस्तों वीडियो वल वधन तो पहला तुहाडे गारी एक निक्की जी रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने हजे तक साडा चैनल सबसक्राइब नहीं किया उस चैनल नू सबसक्राइब कर दें ते इस वीडियो नू वध तो वध लाइक एंड शेयर जरूर कर दें। बीबी की वजे ਵੇਖ ਜੀ ਵੱਜੇ ਦੱਬ ਕੇ ਧਮਕ ਵੱਜੇ ਤੇ ਗਾਣੇ ਠਾ ਠਾ ਕਰਦੇ ਵੱਜਣ। अच्छा अच्छा ओ बेस जी बजा ना बेस जी ਵੇਖ ਜੀ ਵੱਜੀ स्पीकर जे की करना फे ਸੇਕ ਰਹਿ ਧਮਕ ਵੱਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ठीक है बीबी की वजे ਵੇਖ ਜੀ ਵੱਜੇ ਦੱਬ ਕੇ ਧਮਕ ਵੱਜੇ ਤੇ ਗਾਣੇ ਠਾ ਠਾ ਕਰਦੇ ਵੱਜਣ। अच्छा अच्छा ओ बेस जी बजा ना बेस जी ਵੇਖ ਜੀ ਵੱਜੀ स्पीकर जे की करना फे ਸੇਕ ਰਹਿ ਧਮਕ ਵੱਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ठीक है यारो मुख मंत्री दी यह वाली फोटो काफी वायरल हो रही है। मुख मंत्री हैलीकॉप्टर ते बैठा होया है ते काफी खुश दिखाई दिंदा पिया है। सो दोस्तों हुण दे लई इन्ना ही, जल्दी किसी नवीं अपडेट नाल मिलांगे। धन्नवाद जी, सत श्री अकाल।